आज है बुधवार। बुधवार मेरे मेस को क्या बनाया देखिए। इधर चावल बना के रखा रेडी करके। इधर देखिए, इधर रहता है चटनी। चटनी हो गया रेडी, अभी पार्सल होगा। इधर देखिए, इधर बना डाल रहे इमली। इमली या उसके बाद डाल रहे तड़का। देखिए तड़का डाल दिया, भर का तड़का। इधर देखिए तड़का हो गया रेडी, डाल दिया तड़का हमारा। अब इधर देखिए मिला रहे सब उसको, चावल को आज बना रहे लेमन राइस। देखिए भाई इधर हो गया, मिला के रेडी कर रहा है पूरा एकदम। इधर देखिए मिला रहा है। इधर देखिए भाई साहब पैक कर रहे हैं पार्सल नाइट वाला के लिए।